असलकम आज गुफ्तगु करेंगे एक ख़बर के मुतालिक जो लाजमी मैंने कई ख़बरों में तो नहीं देखी यहाँ पर जो अपने क्या क्या, क्या यूटूब वग़ैरह पर जो ख़बरें होती हैं उस पर देखी कि गालिबा कराची में किसी बहुत अमीर कबीर ख़ानदान की किसी लड़की या औरत ने जो नशे में थी दो इंसानों की जान ले ली पहले तो ये आप गौर कीजिए कि वो माली तौर पर कितने खुशहाल ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है और फिर ज़रा ग़ौर कीजिए कि जिस घर की वो बेटी है बहन है बीवी है माँ है उस घर में अखलाक़ियात का माहौल कैसा होगा उन करोड़पति और अरबपति घर के इस हिस्से में जिससे ये औरत या लड़की ताल्लुक़ रखती थी तो उनकी खिलाफियात क्या, क्या होगी उनके बच्चे क्या देखते होंगे कि ये माँ जो किसी की माँ है किसी की बहन है किसी की बीवी है किसी की बेटी है जब वो नशे सूंघती होगी कहाँ से ख़रीदती होगी घर में लेकर आती होगी उसका शौहर उस पर क्या गुजरती होगी उसका बेटा उसकी बेटी उसको देखती होगी इस दौलत ने क्या दिया इस खुशहाली ने क्या दिया उस घर के माहौल को देखो वो अल्लाह माफ़ करे जहन्नुम का एक हिस्सा होगा वो घर कोई भी हो अल्लाह माफ़ करे किसी का भी घर हो जिसमें खुदा की ये सरी नाफरमानी होती हैं रहमतें और बरकतें नाजिल नहीं हो सकती इससे ये रास्ता कहने की बात यह है कि हम ये बात करना चाह रहे हैं कि इतना खुशहाल घराना जो दुनियावी तौर पर खुशहाल है जैसे जब कानून अपनी दौलत की नुमाइश समेत निकला तो जो तो लोग देख रहे थे उन उन्हों, उन्होंने एक ने हसरत से कहा कि काश हमें हमारे पास भी इतनी दौलत हो ना और जब बल उस पर अल्लाह का आज़ाब आया तो उन्हीं लोगों ने माफ़ी मांगी आज हमारे माशरे में कितने लोग हैं जो ये चाहते हैं इन लोगों को देख कर इनके बड़े बड़े महल देख कर इनकी ज़िंदगी के ठाट बाट देख कर उनके दिल में भी ज़रूरी ख्याल पैदा होता होगा कि जो बड़ी बड़ी फैमिलीज़ हैं काश हम भी उनमें से हों मगर फिर उनके उनकी ये ज़िंदगी देखें आप उनकी जिंदगी देख कर फिर जहन में ख्याल आएगा कि अल्लाह माफ़ करे हमारे घर भी ऐसे हों यहाँ तक इस मुकाम तक जो भी पहुँचता है याद रखिए मेरे भाइयों मेरे अजीजों वो अपनी पसंद से अपनी चॉइस से पहुंचता है इस मुकाम पर ना खुदा अल्लाह जबरदस्ती ना किसी को नेक बनाता है ना किसी को बदकार बनाता है अल्लाह ने नेकी की राह भी सब पर खोल दी है और बदी भी सब पर जाहिर कर दी है अब ये इंसान की अपनी मर्जी है कि वो जब अजान की आवाज़ आ रही है तो वो मस्जिद की तरफ जाता है या उसे पता होता है कि किस हिस्से में सप्लाई वाला ये किस वक्त आएगा ये ट्रक वाला ये हेरोइन ये आइस ये जो भी नशे हैं वो वहाँ पहुँच जाएगा दोनों जगह उसकी अपनी मर्जी है मगर दोनों जब मर्जी इस्तेमाल करता है इंसान भलाई की जब मर्जी अपनी मर्जी से भलाई पे चलना शुरू करता है तो अल्लाह उसके लिए एक भलाई के बाद दूसरी भलाई का रास्ता खोलता जाता है एक भलाई दूसरी भलाई का रास्ता खोलती है इसी तरह जब कोई भी इंसान बुराई का रास्ता खुद अपनी पसंद से पसंद करता है उसके बाद दूसरी बुराई उसके लिए आसान होती चली जाती है ये देखिए फोन आपके हाथ में है, मेरे हाथ में अभी ढूंढ तो हम कोई चीज रहे थे कोई अच्छी चीज ढूंढ रहे थे अभी एक फहश और गंदी तस्वीर आई है मेरे सामने ये लम्हा है मेरे लिए ना और आपके लिए अगर एक सेकंड में वहाँ से गुजर गया तो इसका मतलब है आपने और मैंने इरादा कर लिया कि नहीं देखना ये और अगर मैं देख कर फौरन मेरे जहन में आया मैं रुक गया और यहाँ से मैं अपना लुत्फ लेने लगा दोनों मेरी पसंद थी अल्लाह ने ना वो मुझसे करवाया है ना ये मुझसे करवाया है। इस अमीर तरीन खानदान की ये बच्ची अपनी मंजिल अपनी मर्जी से यहां तक पहुंची है ये नशा खुद इन्होंने इख्तियार किया है हर इंसान जो भी नेकी या भलाई है यही इम्तहान है इस दुनिया में अगर अल्लाह बज़ोर किसी को जोर से नेक बना दे तो उस शख्स की नेकी का फायदा क्या हुआ वो खुद तो नेक नहीं बना अल्लाह ने जोर ही नेक बनाया उसे इसी तरह अगर अल्लाह बजोर ही हुक्म देते दे, इसे बुरा बनना है तो वो शख्स तो मजबूर है बुरा बनने के लिए ये बुराई या नेकी मैं और आप अपनी पसंद से हासिल करते हैं और उस घर में उस ख़ानदान में उस इलाके में जहां अल्लाह से बगावत करने वाले इस दर्जे पर पहुंच जाए उस घर में नी अपने रहमत कैसे बरस सकती है अंदाज़ा लगाइए नशे के लिए शरीयत के कानून में आपको बता दूं कि पहले अरब अरब शराब के इतने रसिया थे कि वल्ल आलम उनकी जबान में शराब के कितने नाम हैं गालिबन हर जबान में एक या दो नाम होता है शराब के लिए उनके पास बेानतहा नाम थे इसके उनकी शायरी में शराब के कसीदे लिखे हुए हैं और उनकी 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 रगों में यह इस तरह रच बस गई थी कि अल्लाह अकबर अल्लाह जो आलमैब है जो इंसानों की सरिश से वाकिफ है एकदम आराम नहीं किया अल्लाह ने अल्लाह ने पहले एक हुक्म दिया फिर दूसरा हुक्म दिया फिर तीसरा हुक्म दिया तो उस खुमर का लफ्ज अल्लाह ने इस्तेमाल किया है तो उस जमाने में अरब जो है हुमर या तो Uh, अंगूर की शराब को कहते थे स्पेशल अंगूर की शराब को कहते थे और उसके बाद गेहूँ जौ खजूर दूसरे जितने भी तरीक़ों से शराब बनती है उसको खुमर के लिए इस्तेमाल करते थे मगर मैं कुर्बान जाऊँ अपने रब की ज़ात के कि क्या आपने सलाम को अल्लाह ने सिखाया आपने खुमर हर चीज़ समेटती कि हर चीज़ खुमर है आप वसल्लम ने फरमाया कि हर हर नशा आवर चीज खुमर है और हर नशा आवर चीज हराम है हर नशा आवर चीज खुमर है ये मत समझ लेना कि मैं शराब नहीं पी रहा मैं सूंघ रहा हूं मैं हेरोइन ले रहा हूं मैं रगों में टीके लगा रहा हूं ये हराम नहीं है क्योंकि अल्लाह ने तो खुमर का लफ्ज इस्तेमाल किया अल्लाह ने हमर कहकर अल्लाह अकबर अंदाजा लगाइए अल्लाह ने लानत फरमाई है खुमर पर पहले उसका लफ् तर्जुमा शराब होता है अल्लाह ने लानत फरमाई है शराब पर अल्लाह ने लानत फरमाई अल्लाह अकबर अल्लाह ने लानत फरमाई है शराब पीने वाले पर पिलाने वाले पर बेचने वाले पर कशीद करने वाले पर कशीद करवाने वाले पर उसको ट्रांसपोर्ट करने वाले पर उसको ट्रांसपोर्ट करवाने वाले के ऊपर मगर हुमर का लफ्ज सिर्फ शराब के लिए नहीं होगा जब शराब पर लानत है तो हर नशे पर अल्लाह की लानत होगी अल्लाह माफ़ करे जो मुसलमानों की बात कर रहे हैं हम जो मुसलमान इनमें मुलविस हैं अल्लाह ने फरमाया लानत है इसके ऊपर फलन वमिल्ला मेरे भाइयों मेरे अजीजों गौर करो जरा अगर अल्लाह कुरान में अल्लाह ने फरमाया जिस पर अल्लाह की लानत हो गई उसकी उसको नसर करने वाला उसको साथ देने वाला उसको रास्ता दिखाने वाला कोई नहीं होगा आप क्योंकि उसने ये रास्ता खुद इख्तियार एक मुसलमान को पता है कि अल्लाह की रहमत का रास्ता कौन सा है अल्लाह की लानत का रास्ता कौन सा है इस तरह फरमाया खुमर हर नशा आवर चीज खुमर है और हर नाशा आवर चीज जो है वो हराम है और फिर फरमाया शराब के लिए और हर चीज के लिए कि अगर किसी दस्तरखान पर मौजूद है तो वह खाना भी मत खाओ अल्लाह पढ़ा ये वो हराम है जिन पर अल्लाह इतना नाराज़ है कि लानत का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है अल्लाह अल्लाह ने जुल्म के लिए अल्लाह ने कुफर के लिए लानत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है और इन नशों के लिए अल्लाह ने इस्तेमाल किया और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस चीज़ की ज़्यादा मकदार भी नशे में मुबला कर दे उसकी छोटी मक़दार भी हराम है अल्लाह पर यह नहीं हो सकता कि हम अगर एक पाव चढ़ाएंगे या एक गिलास चढ़ाएंगे तभी हराम होगी आपने फरमाया जिसकी ज़्यादा मकदार जो है नशा पैदा करे उसकी छोटी मकदार भी हराम है अंदाजा लगाइए मेरे भाइयों मेरे अजीजों ये वो अल्लाह की एक दफ़ा मैं फिर ज़रा इस रोड को गौर से देख लूँ आप सल्ला वम ने फरमाया मैं हर नशा आवर चीज़ से मना करता हूँ और जिस चीज़ से अल्लाह और उसका रसूल मना कर दे वो आराम है और शराब के लिए खुमर के लिए तो लफ्ज इस्तेमाल हुआ उम्र खबाइश खबासतों की माँ है हर खबासत यहाँ से निकलती है अंदाज़ा लगाइए ये जो बातें मैंने अपने आज जो जैसे मैंने पहले कहा था कि हम बात जब अगर कोई दीनी मौजू पर करेंगे तो जो सुन्नत दुआ है उससे शुरू करते हैं और जब अस्सलाम अमकुम से शुरू करूं तो एक कोई दुनियावी या टॉपिक होता है आ शुरू मैंने अस्सलाम अल्लाम से कहा था मगर ये टॉपिक बहुत वसी है ये ख़ालस दीनी टॉपिक है ये एक मुसलमान की आंखें खोलने के लिए काफ़ी है हर मतलब अल्लाह ने फरमाया है कि फ़ातब रूया उफसार अगर कोई ऐसी चीज़ें देखो तो तुम्हारी इबरत की आँखें खुल जानी चाहिए ये जो हादसा हुआ है ये हमारे लिए आंखें खोलने के लिए काफी है कि अल्लाह की बगावत के बाद हम पर रहमतें नाजिल नहीं हो सकती चाहे वो एक इंसान हो एक घर हो एक मोहल्ला हो एक गांव हो एक शहर हो एक मुल्क हो अल्लाह की रहमत नाजिल नहीं हो सकती ये अल्लाह की जब मैं खुदा से बगावत भी करूँ उसके अहकाम भी तो पूरे देख लिए अंदाजा लगा लिए भाई जिस जगह हम रहते हैं वो मेरा गांव हो शहर हो मुल्क हो अल्लाह से कित कदर भाग रही हैं हम अल्लाह के अकाम किस तरह अल्लाम तोड़ रहे हैं हम उसके ऐलान तोड़ने में झूठ बोलने में दगाबाजी करने में हराम बेचने में हराम इस्तेमाल करने में ऐलान कर रहे हैं फिर अल्लाह की नेमतें, अल्लाह की रहमतें किस तरह नाजिल होंगी क्या है वो किसी ने कहा था कि आ, इल्मी का है खुतबा है कि काम दो के किए जन्नत का है उम्मीदवार अल्लाह अकबर काम दो के किए जन्नत का उम्मीदवार ये हमारा हाल है ना सारी उम्र माजअल्ला सुमा कि हम दो काम वो करे जो दो का रास्ता है और हम कहें कि जन्नत हमारे रास्ते मिली है फिर फरमाया कि कसरे जन्नत तो बना है पारसा के वास्ते मेरे भाइयों मेरे अजीज़ों दोनों रास्ते खुले हुए हैं हमें सोचना चाहिए कि इस दौलत हासिल करने की दौड़ में यह घराना जिसकी यह औरत है यह पाकिस्तान के अमीर तरीन घराना में से है तो दौलत ही अगर कामयाबी होती तो देख लीजिए इस कामयाबी इस दौलत को पाकर कहां पहुंचे हुए हैं ये अल्लाह मुझे और आपको हमें शूर दे कि जिस चीज को उसने हराम करार दिया है जिस चीज पर उसने लानत लानत फरमाई है हम उससे इतना ही दूर रहें जितना आग से दूर रहना चाहते हैं मेरा रब मुझे और आपको अपने रास्ते पर चलने की अपने अहकाम पर चलने की तोफ़ी अता फ़रमाए जो कुछ उसने हराम करार दिया है माज़ल्ला उससे बचने की और जो कुछ करने का उसने हमें कम दिया है उसे करने की हमें तोफ़ी अता फ़रमाए व बलाग व दावाना अनिलहमदिल्ल